Well, good morning everyone once again, and in the last class we have discussed the Coase theorem given by Ronald Coase. He is a Nobel laureate, and he has suggested how the defining of property rights, or you can say when property rights are clearly defined, how it helps in removing the externalities, you know, how the external effects, negative external effects can be removed, and the production can be done in a socially efficient way, you know, socially desirable way. Is that okay? Hello? So yes, this was all we have discussed in our last class. That means we have discussed the private responses to the externalities, you know, how the externalities can be overcome or removed if the individual themselves involves or bargains with each other, you know. But the point is it always possible that the individuals by themselves we sort out this such kind of issues and matters? The answer is no, you know. There may be a situation when X individual may not be willing to, you know, bargain with the Y individual. अब हमने तो एग्जाम्पल में ले लिया ब्रैट और लीजा को, कि ब्रैट एग्रीड टू विद द लीजा, लीजा एग्रीड विद द ब्रैट, बट देयर मे बी सिचुएशन दैट एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स आर इन्वॉल्व्ड इन दैट प्रोसेस, यू नो, एंड व्हेन मोर देन टू इंडिविजुअल्स आर इन्वॉल्व्ड, देन द थिंग्स बिकम्स मोर कॉम्प्लेक्स, यू नो. And in those cases, in those types of complex situations, you will not be able to sort out the matter with mutual understanding, because there are many peoples who will prefer to bargain at their own terms, but they may not be acceptable to the other parties. तो जहाँ पर लोग दो से ज़्यादा involved हैं, अब हमने जो example लिया लीजा और ब्रैट का, उसमें क्या था कि एक ही एग्जाम्पल था, कि एक ही हमने एग्जाम्पल लिया कि एक ब्रैट है और लीजा है, लीजा ब्रैट को कन्विंस करती है, ब्रैट लीजा को कन्विंस करता है विद रिस्पेक्ट टू द प्रॉपर्टी राइट्स दैट हैज बीन असाइन टू देम, यू नो. बट द पॉइंट इज, सपोज जैसे लीजा फिशिंग कर रही है, ऐसे हो सकता है और लोग भी फिशिंग करते हो वहाँ पर, एक से ज़्यादा लोग हों, दो, चार, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पचास हो सकते हैं. इसी तरीके से जिस तरह से मान लीजिए ब्रैट जो है वो एक फैक्ट्री ओनर था, कि एक जो ब्रैट था सिर्फ उसने, उसकी फैक्ट्री थी तो वो डंप कर रहा था पोल्यूटेंट्स को, बट ऐसा भी हो सकता है कि एक से ज़्यादा फैक्ट्री ओनर्स हो, या एक से ज़्यादा फैक्ट्रीज हो वहाँ पर, या इंडस्ट्रीज हो जो पोल्यूट कर रही हों, या सुनो. तो उस केस में फिर एक तरीके से जो ब्रैट है, या जो क्या कहते हैं कि एक तरीके का जो बार्गेनिंग है, दैट वुड नॉट बी पॉसिबल. और ज़रूरी नहीं है वो बार्गेनिंग हो तो उससे एफिशिएंसी अचीव हुई हो, ये भी ज़रूरी नहीं है, क्योंकि सबकी बार्गेनिंग करने के टर्म्स कंडीशंस अलग होंगे, सबका डैमेज अलग होगा, सब डैमेज को वैल्यू अलग तरह से करेंगे, हर फैक्ट्री ओनर जो बेनिफिट होगा उसको वैल्यू हर डिफरेंट तरीके से करेगा. तो देयर आर कॉम्प्लेक्सिटीज इन्वॉल्व इन द प्रोसेस, यू नो. हेंस व्हेन वी ट्राई टू रिमूव सच कॉम्प्लेक्सिटीज, व्हाट अदर मींस आर अवेलेबल टू अस, दिस इज द सब्जेक्ट मैटर ऑफ आवर स्टडी फॉर टुडे, यू नो. एंड दिस वी विल कवर एज अ टॉपिक समथिंग कॉल्ड पब्लिक रिस्पॉन्सिस टू द एक्सटर्नैलिटीज. ये देखो, लास्ट क्लास में हमने किया था ना, हमने लास्ट क्लास में प्राइवेट रिस्पॉन्सेज डिस्कस किए हैं. नाउ टुडे विल डिस्कस द पब्लिक रिस्पॉन्सेज टू द एक्सटर्नैलिटीज. लेट्स ट्राई एंड डिस्कस ऑल ऑफ देम. वेल, now we will discuss the public responses
टू द एक्सटर्नैलिटीज. Responses to externalities. And the first thing is that we will be discussing is the taxes. How do the taxes? There are two things that we are supposed to discuss. The first one is the taxes, something called Pigouvian tax, you know. And the another thing is subsidies, something called Pigouvian subsidy. Let's say that Pigouvian subsidy. Pigouvian subsidy. So Pigouvian taxes and Pigouvian subsidies. That is what we are supposed to discuss. Now, let me reproduce the figure for all of you, and let's try to understand how does the imposition of tax by the government can help in reducing the externality. कि किस तरह से जो imposition है taxes का, tax levy का, वो help करता है government को externalities remove करने के करने में, कि externalities किसी तरह remove हो जाए. So let's try and let me reproduce the figure once again that we have discussed. Let me try and redraw the figure. Well, this is x-axis and this is y-axis. This is x-axis, this is quantity, and this is y-axis. These are the, you can write the prices or benefits or costs, whatever you want to write. You can write all these things. Then we have the marginal benefit curve. We have something called marginal benefit curve to the the BRAT, you know. Then we have the, this is marginal private cost. This is marginal private cost to the BRAT. And let's draw the marginal damage curve to the LISA. This is the marginal damage curve to the LISA. And now let's draw the marginal social cost. This is the marginal social cost, which is sum of marginal private cost plus marginal damage. Well, what the AC Pigou has suggested, what AC Pigou has suggested was something like, if you really want to overcome the externalities, then you should impose the taxes on the producer or the polluter. Now in our example, the polluter is the BRAT. BRAT is the polluter, and he is polluting the water stream that is being passing by nearby his factory, you know. Well, the point is, how much tax is to be imposed? अब पहला सवाल यही है कि ठीक है, टैक्सेस इम्पोज करना, आपने बोल दिया कि टैक्स लगा दीजिए जो पोल्यूटर है उस पर, ताकि उस टैक्स से फिर जो पोल्यूशन होगा उसको एक तरीके से जिसको डैमेज पहुंच रहा है उसको कंपनसेट किया जा सके. दिस इज द सॉल्यूशन. हेलो, नाउ सपोज कि अब सवाल यह है कि कितना टैक्स लगाया जाए, कितना अमाउंट ऑफ टैक्स, हाउ मच टैक्स इज टू बी इम्पोज सो दैट एक्सटर्नैलिटीज कैन बी रिमूव्ड एंड अ सोशली डिजायरेबल आउटपुट कैन बी प्रोड्यूस्ड. कि इकोनॉमी में सोशली डिजायरेबल आउटपुट आप प्रोड्यूस कर सको, तो उसके लिए कितना टैक्स लगाना ठीक रहेगा. तो वट ए सी पिगू हैज सजेस्टेड, ही सैड कि यू शुड इम्पोज अ टैक्स एट द सोशली डिजायरेबल लेवल ऑफ आउटपुट. The tax should be equal to the marginal damage at the socially desirable level of output.
Now, in our example, this is the point when the brat will produce and this is inefficient level of output that the brat was producing. So let me mark it as Q0 is the level of output that the brat is producing, and E1 is the equilibrium point where the socially desirable output is required, you know. Socially desirable output is required. Let's have, this is Q star. This is the Q star, which is socially desirable output. Now, the question is, how much tax is to be imposed? So, as per Pigou, what he has suggested was that this is the socially desirable level of output, and whatever the amount of marginal damage that is being caused at this point, the tax should be equivalent to that amount. That means the brat should bear this much tax. Let me mark it as point A and this as B. So AB is the marginal damage which is equivalent to this distance, you know. अब देखो ये डिस्टेंस के पॉइंट पे ये थोड़ा सा आपको अलग लग रहा होगा, बट मैं इसको दोबारा से बना देता हूँ, देन यू विल सी दैट कि जो टैक्स का अमाउंट है वो इक्वलेंट दिखेगा. वो एक्चुअल में क्या है कि कर्व थोड़ा सा हमें इस तरह से बनाना पड़ेगा. लेट्स ड्रॉ द कर्व समथिंग लाइक दिस. दिस इज मार्जिनल डैमेज to the Lee's eye, and this is the point A and this is the point B, which is the damage at the optimal level of output or socially desirable level of output, the damage that is being caused to the Lisa. अब इतना डैमेज लीजा को हम कॉज कर रहे हैं. अब सवाल के ACPQ ने बोला जितना ये डैमेज है उतना ही आप टैक्स लगा दीजिए. अब जब आप जितना ये डैमेज है इतना टैक्स लगाएंगे अगर, तो जो MPC कर्व है ये जो MPC है, अब MPC इज इक्वल्स टू हो जाएगा MPC प्लस टैक्स, यानी कि जो MPC कर्व है वो हर पॉइंट से वर्टिकली शिफ्ट कर जाएगा अपवर्ड इतने डिस्टेंस से. डिड यू गेट माय पॉइंट? हेलो स्टूडेंट्स, डिड यू गेट इट? हेलो, यस सर. ठीक है, समझ आ रहा है आप लोगों को? तो अगर ये करेगा तो कर्व सर, एक बार रिपीट कर दो बेटे. मैं ये कह रहा हूँ कि जितना ये टैक्स लगा है ACPQ has suggested, अब ACPQ ने क्या सजेस्ट किया कि जो सोशली डिजायरेबल लेवल ऑफ आउटपुट है और उस सोशली डिजायरेबल लेवल ऑफ आउटपुट पर जितना मार्जिनल डैमेज लीजा को हो रहा है उस मार्जिनल डैमेज के बराबर आप टैक्स इम्पोज कर दीजिए, उस मार्जिनल डैमेज के बराबर टैक्स लगा दीजिए पोल्यूटर पर. अब हमारे केस में पोल्यूटर कौन है? ब्रैट है. तो ऑब्वियस बात है कि ब्रैट की जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है दैट विल इंक्रीज बाय द अमाउंट ऑफ टैक्स दैट इज बीइंग इंपोज्ड, इजंट इट? हेलो, यस सर. हाँ, क्या नाम है जो सवाल पूछ रहा था ये? शिवम. हाँ शिवम, अब आया समझ में आपको? हाँ जी सर. ठीक है, सो इन दैट केस व्हाट हैपेंस इज जो आपका अब जो कॉस्ट पड़ेगी, अब जो ब्रैट को कॉस्ट होगी वो कॉस्ट ये पड़ेगी MPC प्लस टैक्स, यानी कि हर पॉइंट पर वो टैक्स अमाउंट से शिफ्ट कर जाएगा, इस तरह से पैरेलल शिफ्ट कर जाएगा ये. सो दिस वुड बी द MPC प्लस टैक्स एंड दिस टी इज नथिंग बट पिगुवियन टैक्स. Nothing but Pigouvian tax. Now look at the situation. Now the point is at which point the brat will supposed to produce. अब brat यहाँ पर produce करेगा, E1 point पर produce करने लग जाएगा tax imposition के बाद. क्यों? क्योंकि अगर वो इससे right में increase करता है, अब इसको थोड़ा ध्यान से देखिए आप लोग, as long as output Q star से कम होगा या Q star पर है output, तो उस केस में इफ यू कैन सी दैट मार्जिनल बेनिफिट फ्रॉम प्रोड्यूसिंग ईच यूनिट ही हैज प्रोड्यूस्ड इज ग्रेटर देन द कॉस्ट दैट इज बीइंग यू नो इनकर्ड बाय द ब्रैट. दिस इज द कॉस्ट कर्व,
and this is the marginal benefit curve. Now you can clearly see there is a positive difference, and this shaded triangle will represent the benefit to the brat here. Benefit to the brat. That means this is the benefit the brat is being enjoying it. अब जो ब्रैट है वो इतना बेनिफिट इंजॉय कर रहा है यहाँ पर. लेट अस सी व्हाट हैपेंस इफ ही प्रोड्यूसेस ओवर एंड अबव क्यू स्टार. कि ओवर एंड अबव क्यू स्टार पर अगर वो प्रोड्यूस करता है, सपोज करो उसने यहाँ प्रोड्यूस प्रोडक्शन किया इस पॉइंट पर, मान लेते हैं इसको मैं लेता हूँ क्यू थ्री ले लेता हूँ. अगर ब्रैट क्यू थ्री आउटपुट प्रोड्यूस करना चाह रहा है तो क्यू थ्री आउटपुट प्रोड्यूस करने के लिए क्या होगा, लेट अस सी क्या होता है क्यू थ्री आउटपुट प्रोड्यूस करना. क्यू थ्री लेवल ऑफ आउटपुट पर इफ यू कैन सी इट क्लियरली दैट लेट मी मार्क इट एज पॉइंट वन एंड दिस एट पॉइंट टू. नाउ लेट मी यूज सम अदर कलर. यस वेल दिस इज द कॉस्ट टू द ब्रैट एंड दिस इज द बेनिफिट दैट ही इज बीइंग enjoying it. Now you can see when the brat produces over and above Q star, his cost is in excess to the, what do you call it, the benefit that he is being deriving. तो जो benefit है उससे ज्यादा cost है. तो इस case में ये जो shaded region है ये loss to the brat है. और अगर वो Q जीरो पर प्रोड्यूस करता है जो उसका इनिशियल लेवल ऑफ आउटपुट था तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी और इतने इतने से बढ़ जाएगी ये पूरी उसकी कॉस्ट होगी. ये हो गई तो ये हो गया लॉस टू ब्रैट. सो दैट मींस आफ्टर इम्पोजिशन ऑफ टैक्सेस द ब्रैट विल बी कंपेल्ड टू प्रोड्यूस एट ई वन. दैट मींस सोशली डिजायरेबल आउटपुट. दिस इज सोशली डिजायरेबल desirable output. This is socially desirable output that is being produced by the brat, and the imposition of taxes compelled the brat to produce the socially desirable output. कि जो tax का imposition था जिसको हमने Pigouvian tax कहा, उसने ब्रैट को compel कर दिया कि he should produce at E1, he should not produce beyond E1, you know, or the Q star. Is that okay with all of you? Hello, students. बेटे समझ आया जो कराया अभी तक? Hello, students. Hello. Yes, sir. Yes, sir. ठीक है. अब गवर्नमेंट को क्या मिलेगा इससे? गवर्नमेंट को टैक्स रेवेन्यू मिलेगा. तो टैक्स रेवेन्यू कितना होगा? Let us see. Let us try to figure out how much tax is being received, tax revenue is being received by the government. At this point, you can see this is the J point. Let me mark it as J. This is H, and let me mark this as the K point. Now you can see JK is the tax where JK equals E1H. Am I right? Hello? JK or EH is the amount of tax per unit and this much output is being produced. तो अब ये जो shaded triangle है जिसको मैं black shade कर रहा हूँ, ये shaded triangle जो है, rectangle sorry, not triangle, this is rectangle. ये जो shaded rectangle है, ये पूरा shaded rectangle जो है, शेडेड रेक्टेंगल जो है ये एक तरीके से गवर्नमेंट टैक्स रेवेन्यू है. दिस इज द टैक्स रेवेन्यू, दिस इज द टैक्स रेवेन्यू टू द गवर्नमेंट. कि ये गवर्नमेंट को इतना टैक्स रेवेन्यू रिसीव होगा, गवर्नमेंट इतना टैक्स रेवेन्यू पे करे, गवर्नमेंट को रिसीव होगा अगर वो पिगुवियन टैक्स करती है. तो अब इस टैक्स रेवेन्यू का गवर्नमेंट क्या करेगी? द गवर्नमेंट में यूज दिस टैक्स रेवेन्यू फॉर कंपनसेटिंग द लीजा. कि लीजा को जो मार्जिनल डैमेज हो रहा है उसको कंपनसेट करने के लिए
गवर्नमेंट क्या करेगी, इस टैक्स को यूज कर सकती है। क्या इतनी बात समझ में आई है? हेलो स्टूडेंट्स, यस सर। इससे रिलेटेड कोई सवाल, जितना अब तक हमने डिस्कशन किया है इससे रिलेटेड किसी ने कोई क्वेश्चन पूछना है, किसी का कोई डाउट है तो वो पूछ सकता है, मैं रिपीट करने को तैयार हूँ। बोल, यस स्टूडेंट्स बताइए, किसी को कोई डाउट है, कोई सवाल पूछना आपने से किसी ने? हेलो सर, ग्राफ में ये टैक्स रिवेन्यू कैसे सिग्निफाई कर रहा है? आप, आपका आपका नाम क्या है? कौन पूछ रहा है सवाल, कौन पूछ रहा है, ये नाम बताइए। तो शिवम। शिवम, हाँ पूछो शिवम, क्या सवाल है? सर बैकग्राउंड नॉइस आ रहा था बहुत ज्यादा। बैकग्राउंड नॉइस आएगा ही, मैं कॉलेज से क्लास ले रहा हूँ, तुम सवाल पूछो अपना ही। हाँ मैं पूछ रहा था कि ये जो ग्राफ में ये जो टैक्स रेवेन्यू कैसे सिग्निफाई कर रहा है, जो ट्रायंगल है, रेक्टेंगल है। भाई टैक्स रेवेन्यू इस तरह से सिग्निफाई कर रहा है, एक यूनिट पर टी अमाउंट टैक्स लगेगा। सपोज करो ये दो, यहाँ पर ये थे 10 रुपए और ये है 8 रुपए, तो यानी कि 8 और 10 के बीच का डिफरेंस कितना, 2 रुपए टैक्स हो गया पर यूनिट, ठीक है। और क्यू स्टार आउटपुट प्रोड्यूस किया, सपोज करो ये 50 यूनिट्स प्रोड्यूस की हुई है क्यू स्टार पर, तो 50 × 2 क्या होगा, 100 हो जाएगा। तो इस एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो होगा, इस रेक्टेंगल का जो एरिया होगा वो क्या रिप्रेजेंट करेगा, टैक्स रेवेन्यू। और रेक्टेंगल का एरिया क्या है, लेंथ इंटू विड्थ, यही होता है, कुछ और होता है? यस हेलो, हाँ ठीक है समझ, वो मैं ग्राफ देख, लेंथ इज द यू नो टैक्स एंड द विड्थ इज बीइंग रिप्रेजेंटेड बाय द क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड। अब आया समझ में? ओके सर। हाँ कोई और सवाल? यस किसी और ने कोई क्वेश्चन पूछना है? हेलो किसी और ने कोई क्वेश्चन पूछना है? नो सर। सो लेट्स प्रोसीड फर्दर। तो अब क्वेश्चन ये है कि भाई जो ब्रैट है, ब्रैट ने क्या किया कि टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट कर लिया गवर्नमेंट ने। अब गवर्नमेंट ने टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट कर लिया है, अब टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट होने के बाद अब गवर्नमेंट क्या करेगी, कंपनसेट करना चाहेगी लीजा को फॉर द डैमेज दैट इज बीइंग इम्पोज्ड और इनकर्ड बाय इनकर्ड टू डैमेज टू द व्हाट डू यू कॉल इट डैमेज टू दिस लीजा दैट इज बीइंग इम्पोज्ड ऑन द लीजा बिकॉज ऑफ द डंपिंग ऑफ गार्बेज और द पोल्यूशन और पोल्यूटेंट टू इन टू द स्ट्रीम बाय द ब्रैट। तो एज ब्रैट इज अ पोल्यूटर, अब ब्रैट पोल्यूटर है तो उसके कारण जो भी डंप किया है और उसने किया उसके कारण उसको डैमेज हो रहा है। अब गवर्नमेंट क्या करेगी, जो टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है उस टैक्स रेवेन्यू कलेक्टेड से कंपनसेट करेगी किसको, लीजा को। अब सवाल क्या ये है कि क्या ये गवर्नमेंट का कंपनसेशन टू द लीजा विल इंक्रीज एफिशिएंसी और रिड्यूस एफिशिएंसी, दैट इज द क्वेश्चन। तो आप में से बता सकता है कोई कि एफिशिएंसी इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी? यस सर, किसकी एफिशिएंसी? मान लीजिए गवर्नमेंट जो टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट होगा, अपीगुएंट टैक्स लगा दिया, उस टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन से टैक्स के कलेक्शन से जो भी पैसा इकट्ठा हुआ उस पैसे से गवर्नमेंट ने क्या किया कि उस पैसे से गवर्नमेंट ने लीजा को कंपनसेट करना चाहा। अब सवाल यह है क्या ये जो कंपनसेशन है लीजा को, क्या ये कंपनसेशन से एफिशिएंसी बढ़ेगी या घटेगी? गवर्नमेंट अगर कंपनसेट करे लीजा को फॉर द डैमेजेस डन बाय द ब्रैट, तो विल द मार्केट बी मोर एफिशिएंट और विल बी लेस एफिशिएंट? यस टेल मी सर। मोर एफिशिएंट। मोर एफिशिएंट, हाउ सर?
पैसे आएंगे तो उससे और भी जैसे टैक्स उस सरकार के पास टैक्स आएगी तो सरकार उस पैसे से और भी काम कर सकती है, ले जाकर कंपनसेट भी कर सकती है, उससे प्रोडक्शन ज्यादा होगा सर। नहीं, आपकी बात ठीक है, प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, पर इसमें ना एक प्रॉब्लम है। नाम क्या है बेटे आपका? सर लालू हाँ, लालू प्रसाद। लालू प्रसाद, इसमें एक समस्या है। उस समस्या क्या है कि अगर मान लीजिए गवर्नमेंट टैक्स के लिए टैक्स अमाउंट से कंपनसेट करेगी लीजा को, तो मोर पीपल मे बी इंड्यूस्ड टू डू फिशिंग नियर बाय दैट स्ट्रीम, एंड इन दैट केस देयर मे बी अ चांसेस दैट ओवर फिशिंग विल बी डन यू, इजंट इट? अब यस सर। लोग इंड्यूस क्यों हो जाएंगे फिशिंग के लिए, कि जब लोगों को पता चलेगा कि वहां पर फिशिंग करने वाले को सरकार कंपनसेशन दे रही है एक तरीके से, ठीक है, तो एक तरीके से फिशिंग को एनकरेजमेंट मिलेगा ना। और फिशिंग को एनकरेजमेंट मिलेगा उसके लिए क्या है कि जो क्या कहते हैं कि गवर्नमेंट है, अब गवर्नमेंट क्या क्या करेगी, देगी, तो लोग क्या होंगे, ज़्यादा लोग वहाँ पर फिशिंग के लिए पहुँच जाएंगे। नहीं आ रही मेरी बात समझ? हेलो। यस सर। ज़्यादा लोग क्या करेंगे, फिशिंग के लिए पहुँच जाएंगे, वो ज़्यादा फिशिंग करेंगे। अब जब ज़्यादा लोग वहाँ फिशिंग के लिए पहुँच जाएंगे, और वो ट्रेजिडी ऑफ कॉमन्स में भी देर, ट्रेजिडी ऑफ कॉमन्स बताया था ना मैंने कि देर इज अ कॉमन रिसोर्स दैट नो बडी इज ऑनर, एवरीबडी हैज अ राइट टू यूज दैट, एंड इन दैट केस द ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ दैट पर्टिकुलर रिसोर्स और एसेट इज बीइंग डन, इजंट इट? हेलो, यस सर। ठीक है ना? ओवर तो इस केस में भी क्या होगा, क्योंकि स्ट्रीम का कोई ओनर नहीं है भाई, प्रॉपर्टी राइट्स की बात तो कॉज ने, रोनाल्ड कॉज ने की, बट पिगू ने प्रॉपर्टी राइट्स की बात नहीं की। पिगू ने कहा कि गवर्नमेंट इंटरवेंशन इज रिक्वायर्ड एंड गवर्नमेंट विल इंटरवेन बाय द वे ऑफ टैक्सेस, कि टैक्सेस के थ्रू गवर्नमेंट इंटरवेन कर रही है। तो इन दैट केस व्हाट हैपेंस इज ओ ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स में बी देयर यू नो। और ट्रेजेडी ऑफ कॉमन्स में क्या होता है, ओवर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्स होता है, कि जो भी रिसोर्स है उसका ओवर यूटिलाइजेशन होता है। इज दैट ओके? हेलो, यस सर। ठीक है, समझ में आया? तो यस इसलिए सर। ये हमेशा जरूरी नहीं है कि जो टैक्स इम्पोज किया जाएगा कि टैक्सेस से एफिशिएंट लेवल ऑफ आउटपुट अचीव किया जा सके। द सेकंड प्रॉब्लम दैट इज एसोसिएटेड विद दिस दिस यू नो दिस अप्रोच इज, अब इस अप्रोच से जो दूसरी प्रॉब्लम एसोसिएटेड है वो क्या है, वो ये है कि भाई अब मान लीजिए कि आपने टैक्स इम्पोज किया, तो थियोरिटिकली तो ये कहना बड़ा आसान है कि भाई जो जितना एफिशिएंट सोशली डिजायरेबल लेवल ऑफ आउटपुट पर जितना डैमेज हो रहा था उतना टैक्स इम्पोज कर दिया जाए, और उस डैमेज को मेजर कैसे करोगे? हमेशा तो मेजर नहीं किया जा सकता। थियोरिटिकली तो ठीक है, हमने ग्राफ बना दिया, लाइन खींच दी, हमने मान लिया ये लीनियर है और ये इतना हो रहा है, बट एक्चुअल में मार्जिनल डैमेज कितना होगा, दैट वुड बी डिफिकल्ट टू डिटरमाइन यू नो, कि उस मार्जिनल डैमेज को डिटरमाइन नहीं किया जा सकता है, डिटरमाइन करना मुश्किल होता है कि उस पॉइंट पर कि सोशली डिजायरेबल लेवल पर, आउटकम लेवल पर कितना टैक्स लगाना चाहिए, तो मार्जिनल डैमेज डिटरमाइन नहीं किया जा सकता, तो फिर वो टैक्स डिटरमाइन नहीं किया जा सकता। दूसरा रीजन क्या है कि जो मार्जिनल डैमेज है, अगर कोई एक इंडिविजुअल इन्वॉल्व है तो आप उससे, अब हमने तो यहाँ पर एग्जाम्पल में एक एग्जाम्पल लिया है, एक एक इंडिविजुअल लिया हुआ है लीजा, तो लीजा तो ठीक है, लीजा को इतना लॉस हुआ तो लीजा ने मेजर कर लिया अपना मार्जिनल डैमेज एनी हाउ विद बाय एनी टेक्निक, यू नो, मान लीजिए कुछ भी तरह से उसने एनी हाउ शी हैज मेजर दैट। बट सपोज इफ देयर आर एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स डूइंग फिशिंग ओवर देयर, देन इन दैट केस एवरी वन विल मेजर द डैमेज बाय हिज ओन वे, इजंट इट? हेलो हेलो स्टूडेंट्स, सर आपकी आवाज ब्रेक हो गई थी बीच में। आवाज ब्रेक इसलिए हो रही होगी, ये नेट कनेक्टिविटी यहाँ पर थोड़ी सी समस्या है, क्योंकि कॉलेज से ले रहा हूँ आज मैं क्लास,
देखिए थोड़ा सा आज आपको थोड़ा सा सहन करना पड़ेगा, करें क्या। तो अगर बीच में नेट कनेक्टिविटी प्रॉब्लम हो जाती है तो हो सकता है मुझे बीच में क्लास रोकनी भी पड़े, तो थोड़ा सा आपको आज एडजस्ट करना पड़ेगा, मेरे साथ कोऑपरेट करना पड़ेगा, ठीक है। अब आ रही है मेरी आवाज़ सही? हेलो। यस सर। तो मैं ये कह रहा था कि मान लीजिए कि एक इंडिविजुअल है, अगर लीजा जैसे हमने एग्जांपल में लिया, तो उसके केस में तो मार्जिनल डैमेज चलो 1% हम मान लेते हैं कि लीजा ने मेजर किया कि मुझे इतना नुकसान हुआ, ठीक है। बट सपोज करो इफ एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स आर देयर हु इज बीइंग फिशिंग, और वो फिशिंग कर रहे हैं एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स, और वो फिशिंग कर रहे हैं, तो हर एक इंडिविजुअल को जो डैमेज पहुंच रहा होगा डिफरेंट होगा, क्योंकि हर इंडिविजुअल उस डैमेज को डिफरेंटली लेगा, इजंट इट। उसका वैल्यूएशन डिफरेंटली करेगा, इजंट इट। हेलो, यस सर। ठीक है। और अगर हर एक इंडिविजुअल जो है डैमेज को डिफरेंटली वैल्यू करेगा, तो इसका मतलब क्या हो गया कि इट वुड बी मोर डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई और डिटरमाइन व्हाट वुड बी द एक्चुअल टैक्स दैट शुड बी इम्पोज्ड ऑन द पोल्यूटर्स, इजंट इट। हेलो, यस सर, फिर से एक बार बोलिए। मैं कह रहा हूं कि अगर मान लीजिए एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स होंगे, अगर एन नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स का डैमेज को मेजर करने का तरीका अलग अलग है, और डैमेज को हम डिफरेंटली मेजर कर रहे हैं, और डैमेज को डिफरेंटली मेजर कर रहे हैं, तो जिसके कारण क्या है कि डैमेज को डिटरमाइन करना मुश्किल होगा। अब डैमेज को डिटरमाइन करना मुश्किल होगा तो टैक्स को डिटरमाइन करना मुश्किल होगा, क्योंकि टैक्स भी क्या है, पिगू ने कौन सा टैक्स सजेस्ट किया है कि वो डैमेज जो ऑफ सोशली डिजायरेबल लेवल ऑफ आउटपुट पर हो रहा है, इजंट इट। यस सर। ठीक है। अब टैक्स डिटरमिनेशन ऑफ टैक्स विल बी डिफिकल्ट, तो आप मान लीजिए ये तो हो गया टैक्स की डिटरमिनेशन की प्रॉब्लम कि भाई मुश्किल हो जाएगी। अब दूसरी बात ये है, दूसरी प्रॉब्लम जो आएगी वो दूसरी प्रॉब्लम ये इस तरह की है कि मान लीजिए सपोज पोल्यूटर एक से ज्यादा हो, तो उस केस में क्या होगा। अब मान लीजिए एक ज्यादा पोल्यूट कर रहा है, एक कम पोल्यूट कर रहा है, उस पर कितना टैक्स लगाओगे आप, वो भी एक एक अलग समस्या होगी, इजंट इट। हेलो। यस सर। तो इसलिए जो ये मार्जिनल डैमेज की बात है और जो पोल्यूशन की बात है, ये टैक्स की बात है कि टैक्स थ्योरेटिकली समझ में आता है कि टैक्स लगाया जा सकता है, टैक्स इज अ सोल्यूशन, बट टैक्स से भी पूरा सोल्यूशन हमें नहीं मिलता है। बट हम ये मानकर चल सकते हैं कि भाई समथिंग इज बेटर देन नथिंग, कि टैक्स के इम्पोजिशन से 100% एफिशिएंसी हम अचीव ना कर पाए, बट अगर हम 60% 70% एफिशिएंसी अचीव करते हैं, दैट वुड बी अ बेटर सिचुएशन देन डूइंग नथिंग इन दैट केस, इजंट इट। हेलो। हेलो हेलो स्टूडेंट्स, मेरी आवाज़ आ रही है आप लोगों को? हेलो, यस सर। समझ में आ रहा है? ठीक है। हेलो बेटे, जो आज जो करा है ये सब समझ आया है? यस सर। ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि आज इतना ही करते हैं, आज के लिए इतना ही करेंगे फिर, ठीक है। यहाँ डिस्टरबेंस भी है और नेट कनेक्टिविटी में भी प्रॉब्लम आ ही रही है, ठीक है। तो आज इतना ही करते हैं, थैंक यू वेरी मच। सर, अब इसके बाद आप सब्सिडी वाला लगता कराओगे? हाँ। ओके सर।